अच्छी सेहत के लिए रात की चैन की नींद जरूरी है। यहाँ बेहतर नींद के लिए 9 टिप्स दिए गए हैं। एक सुसंगत स्लीप शेड्यूल से चिपके रहे। एक आरामदेह सोने की दिनचर्या स्थापित करें। नींद के अनुकूल वातावरण, शांत, अंधेरा और शांत बनाएं। उत्तेजक और भारी भोजन सीमित करें। नियमित व्यायाम में व्यस्त रहें। ध्यान या जर्नलिंग के माध्यम से तनाव को प्रबंधित करें। सोने से पहले स्क्रीन का समय सीमित करें। देर तक सोने से बचें। आराम के लिए अपने सोने के माहौल का मूल्यांकन करें। निष्कर्ष, इन युक्तियों को लागू करके आप अपनी नींद को अनुकूलित कर सकते हैं और तरोताजा और कायाकल्प महसूस कर सकते हैं। समग्र स्वास्थ्य और कल्याण के लिए अपनी नींद को प्राथमिकता दें।